नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम कफ केतु रस के बारे में चर्चा करेंगे। कफ केतु रस कफजन्य बुखार, खांसी, श्वास और जुखाम में इस दवा से बहुत लाभ होता है। कफ के विकारों में सिर दर्द और गले में कफ जमा होने पर इसका सेवन करना बहुत उपकारी है। कफ केतु रस शंखभस्म, पीपल, सुहागे की खील, शुद्ध वत्सनाभ, अदरक के रस के मिश्रण से कफ केतु रस की गोलियां बनाई जाती हैं। कफ केतु रस की 1 से 2 गोली 4-4 घंटे के बाद अदरक का रस और शहद के साथ देने से अत्यंत लाभ होता है। कफ केतु रस बैद्यनाथ, डाबर, साधना, दीप आयुर्वेदा आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।